दोस्तों आज हम देखेंगे कि जिसका खिलाड़ी ने सोई घर पर रंग मिल सकती है। अगर आप लगते है कि आपका प्यारे देश का खिलाड़ी ने एक खेल जीत लिया तो जल्दी से आपका प्यारे देश का नाम कमेंट में बताओ, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मुझे लगता है भारत ने खेल बहुत आसान से जीत जाएगा। अगर आप लगता है क्या बांग्लादेश चीन पाकिस्तान भी ये खेल जीतेगा तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अगर आप इस शैतान से नफरत करती है और अपने मम्मी से ज्यादा प्यार करती है तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट में इस इमोजी के साथ आई लव मम्मी लिखे। दोस्तों मुझे लगता है इनमें भारत ये खेल जीतेगा। जल्दी से हमारा भारत के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो।